Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel. Today I'll show you my typing test of 3 minutes, and then we'll discuss some tips. Actually, I'm also doing practice to increase my typing speed, so decided to make video on it, and then we'll give you some tips to increase typing. Okay, now I start. It's better to do typing for 5 minutes if you want to test your typing speed, because in 5 minutes you get the result of your energy also, but due to shortage of time I decided 3 minutes. Don't be pressurized when you are typing and taking your test. Just focus, concentrate, and don't worry about the mistakes and the accuracy. It gets better by time. Okay, so my typing speed is 33 words per minute, but with 7 errors, 7 mistyped words, the adjusted speed is 31 words per minute. So you can see my test. These are mostly 5 minutes test. So जब भी आप टाइपिंग स्पीड को आपने टेस्ट करना है तो 5 मिनट्स से ज़्यादा बेटर है, क्योंकि उसमें फिर एनर्जी जो है उसका मेंटेन रहती है। और लेकिन 1 मिनट टेस्ट भी है इसमें, लेकिन 1 मिनट से बेटर है, जो बेस्ट है यहाँ पर वो 135 में से 5 को चूज़ करना है, क्योंकि इससे आपकी जो एनर्जी है वो मेंटेन रहती है। साथ साथ जब आप टाइप कर रहे होते हैं सो उसके साथ आपका ज़्यादा एक्यूरेट रिज़ल्ट आते हैं, बट ज़्यादा फ़र्क नहीं है 3 और 5 मिनट्स में। सो यहाँ पर अब हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं टिप्स को थोड़ा। सो ये इसलिए मैंने आपके सामने टाइपिंग टेस्ट भी किया है कि आपको भी थोड़ा सा इंटरेस्ट आए, और बड़ा एंजॉय करता है बंदा टाइपिंग टेस्ट के थ्रू। सो
अब थोड़ी सी टिप्स ले लें। कुछ इश्यूज़ ये होते हैं कि एक इशू होता है कि हम नॉर्मली जब हम कैप्स को प्रेस कर देते हैं तो थ्रू आउट कैपिटल कीज़ रहती हैं, जब हम कैप्स को ऑफ़ कर देते हैं तो थ्रू आउट स्मॉल कीज़ रहती हैं, ठीक है। सो जब टाइप कर रहे होते हैं, और मैंने सेंटेंसेस को चूज़ किया टाइप करते हुए क्योंकि नॉर्मली हमें सेंटेंसेस ही टाइप करने होते हैं, और जब प्रोग्रामिंग में उसमें तो ज़ाहिर है बहुत से सिंबल्स भी आते हैं और उसमें फिर टाइपिंग स्पीड थोड़ी और कम होती है क्योंकि उसमें डिफरेंट सिंबल्स को यूज़ करना होता है, और दैट्स वाई। और जिस तरह से ऑपरेटर्स वगैरह, इंसर्शन ऑपरेटर, एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर। सो यहाँ पर अब जो इशू आता है वही आता है सेंटेंसेस में कि हमें सिर्फ एक वर्ड को कैपिटल करना होता है, ठीक है, एक अल्फ़ाबेट को, सॉरी, और उसके बाद थ्रू आउट स्मॉल सेंटेंसेस ऑलमोस्ट चलते हैं, या कोई जैसा नाउन्स वगैरह होते हैं, कैपिटल नाउन्स, प्रॉपर नाउन, सॉरी, तो लेकिन मोस्टली जो है वो स्मॉल ही रहता है। सो इसका क्या तरीका है, अब हम हर दफ़ा कैप्स प्रेस करें और फिर सपोज़ अगर कैपिटल है, फर्स्ट लेटर है, उसको प्रेस करें, फिर कैप्स प्रेस करें उसको ऑफ़ करने के लिए। सो इस तरह टाइपिंग का नहीं, वो वाकई अक्सर हमारे माइंड में इस तरह होता है कि फिर टाइपिंग कैसे कर लेते हैं, इंक्रीज़ कैसे होती है टाइपिंग स्पीड। सो इसका तरीका ये होता है कि जो शिफ्ट के साथ जब भी आप किसी लेटर को प्रेस करते हैं तो वो स्मॉल लेटर कैपिटल में कन्वर्ट हो जाता है, कैपिटल स्मॉल में, सिर्फ वो लेटर, यानी कि और कोई लेटर नहीं। मैंने अब सिंपल ए को प्रेस किया, ये स्मॉल है। अब मैंने शिफ्ट को ए के साथ प्रेस किया, ये अब एक्चुअली MS वर्ड की वजह से कैपिटल हो गया, ए प्रेस किया, ये स्मॉल है। अब मैंने शिफ्ट को प्रेस किया और होल्ड रखा और ए को प्रेस किया तो ये कैपिटल है, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइम जब मैं फिर से ए को प्रेस करूँगा तो कैपिटल नहीं आएगा। ये कैप्स का यहाँ पर शिफ्ट का डिफरेंट केस है। अब मैंने ए प्रेस किया, ठीक है, तो जब भी मैं शिफ्ट को प्रेस और होल्ड रखूँगा और कोई भी दूसरा लेटर प्रेस करूँगा तो वो कैपिटल हो जाएगा, और जब मैं विदाउट शिफ्ट प्रेस करूँगा तो वो स्मॉल हो जाएगा। तो इससे बड़ा ईजी हो जाता है। ये कुछ मेन इंपॉर्टेंट बातें हैं कि जो हमारे माइंड में आती हैं जिसकी वजह से हम टाइपिंग स्पीड इंक्रीज़ नहीं कर पाते। तो मेरी भी टाइपिंग स्पीड बेटर हुई है पहले से, जब से मुझे ये थोड़े रूल्स का इंफॉर्मेशन मिली है। अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि अब मैं अगर इस शिफ्ट के साथ इसको प्रेस करूं तो जो टाइपिंग के वो होता है, रूल होता है कि ए पर एक फिंगर होती है मोस्ट लेफ्ट, SDF, ठीक है, ये हमारी 4 फिंगर्स होती हैं। उसके बाद GH पर हमारी फिंगर नहीं होती, लेकिन ये कीबोर्ड की कीज़ होती हैं। उसके बाद J, K, L एंड सेमीकोलन, ठीक है। सो ये कीज़ होती हैं। अब यहाँ पर आपने नोट किया कि यहाँ पर हमारी 4 फिंगर्स यहाँ आती हैं, 4 फिंगर्स यहाँ आती हैं, और जो 2 थम्ब्स हैं वो आते हैं स्पेस पर। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि जब मैं कोई लेटर को इधर से अगर मैंने F को कैपिटल करना हो, अब मैं यहाँ पर शिफ्ट को प्रेस करूँ साथ में, या F को नहीं, अगर A को या कोई और लेटर लें तो हमें वो ज़्यादा बेटर है। अब A को अगर मैंने यूज़ किया, ठीक है, अब क्योंकि जो लेफ़्ट मोस्ट फिंगर है मेरी लिटिल फिंगर लेफ़्ट हैंड की, अब मैं अगर उसके साथ उसको शिफ्ट के लिए यूज़ करता हूँ तो मुझे A के लिए अपनी फिंगर को चेंज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि A के लिए जो फिंगर है वो लिटिल फिंगर है। सो यहाँ पर इशू आता है। क्यों? क्योंकि हमें अपने सारे फिंगर्स को उठाना पड़ता है और यूँ टाइपिंग स्पीड इंक्रीज़ नहीं होती। सो इसका जो आंसर है वो ये है कि जब भी आपने यहाँ तक नोटिस कीजिएगा कि ये वाला आपने कितनी कीज़ हैं, 12 कीज़ हैं, ठीक है, या ये सारी कीज़ ले लें, मतलब मींस लेफ़्ट जो पार्ट है टाइपिंग का जो हम लेफ़्ट हैंड को यूज़ करते हैं, इनमें से अगर किसी को कैपिटल करना हो, ठीक है, D को सपोज़ कैपिटल करना है तो आप इस शिफ्ट को यूज़ करेंगे, ठीक है। जो राइट मोस्ट फिंगर है लिटिल फिंगर राइट हैंड की, उससे आप शिफ्ट को दबाएंगे, ठीक है, और होल्ड रखेंगे। और जो लेफ़्ट हैंड है उसमें उसका जो अगर आपने कोई की, जिस तरह सपोज़ लेफ़्ट पर E मौजूद है, ठीक है, तो ये एक्चुअली ओके, यहाँ पर ये फ़िल्टर की का आ गया। सो E मौजूद अगर लेफ़्ट पर है तो मैं राइट पर शिफ्ट को होल्ड करूँगा लिटिल फिंगर से और साथ में E लेफ़्ट से ही प्रेस करूँगा। सो अब आप ये खुद अंडरस्टैंड करेंगे करके तो ये बड़ा इजी हो जाएगा। इस तरह अगर मुझे राइट पार्ट से कुछ कैपिटल करना है, सपोज़ I कैपिटल करना है या J कैपिटल करना है, तो मैं यहाँ पर लेफ़्ट हैंड की जो लेफ़्ट मोस्ट फिंगर है लिटिल फिंगर, उससे मैं शिफ्ट को होल्ड करूँगा और I प्रेस कर दूँगा, ठीक है। तो ये काफ़ी इजी हो जाएगा। यानी कि ये याद रखें कि ऑपोजिट है, जब भी आपने यहाँ से कुछ कैपिटल करना हो तो आप इस शिफ्ट को यूज़ करेंगे और इस शिफ्ट को यूज़ करते हुए यहाँ से कैपिटल किया जाएगा। और सिमिलरली जब हम ये सिंबल्स को यूज़ करते हैं ना, स्पेशलाइज सिंबल, यहाँ पर स्पेशल सिंबल्स में ये है कि इसमें भी शिफ्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो इसमें भी इसी तरह है कि जो 1 to 5 तक है वो राइट शिफ्ट
यूज़ करते हुए और जो 6 to 9 है ये लेफ़्ट शिफ्ट यूज़ करते हुए और 0 भी, तो ये काफ़ी से ईजी हो जाता है। उसके बाद ये है कि जब स्टार्ट में ये होता है कि ये ASDF पर कीज़ रखना 1-2 दिन तो रख लेता है, लेकिन उसके बाद रखना बड़ा मुश्किल लगता है और फिर से बंदा अपनी टाइपिंग को छोड़ देता है। सो ऐसा नहीं करना, ठीक है। सो आप अपने क्या कहते हैं ग्रिप करने के लिए उसको कॉन्टीन्यूसली इन कीज़ को यूज़ करें और इसी पर अपनी हैबिट बनाएं, और इस तरह टाइपिंग नहीं इंक्रीज़ होगी कि आप अपनी जिस तरह नॉर्मल फिंगर्स को यूज़ करते हैं सो उसके थ्रू टाइपिंग स्पीड इंक्रीज़ नहीं होती। उसके थ्रू ये है कि आप टाइपिंग स्पीड आपको लगेगा इंक्रीज़ हुई है मेरी, लेकिन वो मेथड ही नहीं है टाइपिंग का, उससे आपकी टाइपिंग स्पीड एक ड्यूरेशन पर आके रुक जाएगी। लेकिन ये जो टाइपिंग स्पीड है प्रॉपर मेथड के थ्रू, इससे आपकी टाइपिंग स्पीड इंक्रीज़ होती रहती है। अभी तो मेरी एवरेज है, लेकिन अगर बात की जाए तो यहाँ पर टाइपिंग स्पीड्स हाईएस्ट भी बहुत ज़्यादा है और 100 से ऊपर जाती हैं। प्रोफेशनल्स की बहुत ज़्यादा टाइपिंग स्पीड्स हैं। सो ये कैसे होती हैं कि सिर्फ प्रैक्टिस होती है, ठीक है। और प्रैक्टिस में ये है कि समटाइम्स ये होता है कि टाइपिंग टेस्ट के थ्रू भी, जिस तरह मैंने भी टाइपिंग की है, सो ये टाइपिंग टेस्ट में टाइपिंग प्रैक्टिस भी है, उसमें प्रैक्टिस भी की जा सकती है। लेकिन जो बेस्ट है कि अगर आप कोई असाइनमेंट्स वगैरह बनाते हैं इस तरह, तो वहाँ पर आप यूज़ करें अपने टाइपिंग स्पीड के रूल्स को फॉलो करते हुए टाइपिंग करें, तो ऑटोमेटिकली आपकी स्पीड इंक्रीज़ हो जाएगी। और जस्ट typingtest.com जो वेबसाइट मैंने भी जिस पर टेस्ट किया है, सो वो वेबसाइट थी typingtest.com, ठीक है। सो इस वेबसाइट पर जाएं और यहाँ पर आप अपना टेस्ट कीजिए। सो यहाँ पर काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा, आपको एंजॉय भी करेंगे। और साथ में यहाँ पर उसमें आप देखेंगे कि टाइपिंग के साथ कीज़ भी आएंगी कि जिसमें आपको वीकनेस है, क्योंकि समटाइम्स कुछ कीज़ ऐसी होती हैं कि जो बहुत ही ज़्यादा जिनमें मिस्टेक्स आ रही होती हैं और जिसकी वजह से हमारी टाइपिंग ख़राब हो रही होती है। सो उसमें इस तरह से होता है कि उस स्पेशल कीज़ को ना बार बार यूज़ किया जाता है, यानी कि वर्ड्स ऐसे यूज़ किए जाते हैं जिनमें वो वाले अल्फ़ाबेट्स बार बार आ रहे हो, तो इस तरह से हम उस टाइपिंग को एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी मैंने आपको बताया असाइनमेंट्स वगैरह हो तो उसके थ्रू ये टाइपिंग को इंक्रीज़ किया जा सकता है, ये बहुत बेस्ट मेथड है। और इसके अलावा अगर टाइपिंग टेस्ट के थ्रू किया जाए, किसी वेबसाइट के थ्रू टाइपिंग इंक्रीज़ की जाए तो वो बहुत अच्छी बात है। लेकिन वो ये है कि समटाइम्स कुछ दिनों बाद बंदा उसको छोड़ देता है और दोबारा से अपने प्रीवियस मेथड पे आ जाता है, प्रीवियस रूल्स पे, अपने जो तरीका होता है। सो इसलिए बेटर है कि बस प्रैक्टिस की जाए, जिस मर्ज़ी तरीके से की जाए, और जस्ट एक टेस्ट ले लिया जाए कि वट एवर सूट्स टू यू, कि आपकी कितनी टाइपिंग स्पीड है। सो इस तरह से एडजस्ट हो सकती है, इंक्रीज़ हो सकती है डे बाय डे। और प्रैक्टिस हर जो किसी भी काम को करने के लिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो हर चीज़ में प्रैक्टिस ही आती है कि जब कोई भी आप बात किसी को आपने सोल्यूशन करना हो किसी चीज़ का, तो आपके ज़हन में एक ही चीज़ आनी चाहिए कि प्रैक्टिस, ठीक है। सो प्रैक्टिस सबसे फर्स्ट पर है, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। सो और भी डिफरेंट यहाँ पर टाइपिंग के लिए और भी बहुत सारे मेथड्स हैं, लेकिन ये कुछ ऐसे मेथड्स थे कि जिनको बंदे के माइंड में आता है, और इसकी इन मेथड्स की वजह से 2-3 ही ये इश्यूज़ थे जो मैंने सोचा कि इनको डिस्कस करना चाहिए। सो इसकी वजह से इशू आता है कि ये कैसे फिर टाइपिंग इंक्रीज़ हो जाती है, ठीक है। सो जब भी प्रोग्रामिंग वगैरह के लिए भी बेशक मिस्टेक्स हों, लेकिन यूज़ यही मेथड रखें तो इस तरीके से आपकी टाइपिंग इंक्रीज़ हो जाती है। और प्रोग्रामिंग तो एक बेस्ट वे है क्योंकि उसमें डिफरेंट यहाँ बहुत दूर दूर की कीज़ भी यूज़ हो रही होती हैं टाइपिंग में, ओके। सो स्टिल अगर आपको किसी की के बारे में या किसी इशू, जिस तरह से मैंने भी आपको इशू बताया है शिफ्ट वगैरह का, कि कैप्स वगैरह का जो इशू आता है, सो अगर आपको इस तरह का कोई इशू लग रहा है कि पूछना चाहिए तो यू कैन लीव अ कमेंट एंड आई विल ट्राई टू रिप्लाई एज सून एज पॉसिबल। थैंक यू।